हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। ये देखिए, ये है गवार की फली। पिछले साल मैंने इसके सीड्स ऑनलाइन मंगा के ग्रो किया था, लेकिन इस बार मैं कहीं बाहर घूमने गई थी तो मैं इसे उगा नहीं पाई। बट इसके सीड्स इस छोटे से कंटेनर में गिर गए थे। अब ये देखिए, इसमें कितने सारे गवार की फलियां आ रही है। इसमें 5 से 6 पंच आई हुई है और हर एक पंच में 6 से 7 फलियां आई हुई है। इसकी ग्रोथ भी अच्छी है। अब मैं इसे ऐसे ही छोड़ दूंगी। जब इसके सीड्स पक जाएंगे तो मैं इसके सीड्स को अगले साल के लिए फ्रीज अप कर लूँगी। देखने के लिए धन्यवाद। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।